कंपनी पाकिस्तान की है तो पाकिस्तान वाले कमेंट करके दिखा दो इनको पाकिस्तान की पावर। हाँ हाँ देखते हैं। वैसे मेरी कंपनी इंडिया की है तो इंडिया वाले लाइक एंड सब्सक्राइब करो। वैसे मेरे में 2 इंजन होता है जो 1980 HP की पावर देता है। ओ भाई तेरा इंजन तो बहुत पावरफुल है बट मेरा इंजन 720 HP का पावर देता है। अच्छा मेरी टॉप स्पीड है 487 किलोमीटर पर आवर और तेरी कितनी? भाई मेरी टॉप स्पीड है 250 किलोमीटर पर आवर। वैसे तेरी प्राइस कितनी है? बेटा मेरी प्राइस 190 करोड़। बस बेटा इतना ही। मेरी प्राइस में तो पूरा पाकिस्तान चला जाएगा। वैसे मेरी प्राइस है 325 करोड़। तो दोस्तों हम दोनों में लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा? सब्सक्राइब करके कमेंट में